Good morning, children. How are you? I hope you must have learned the question answers of the lesson The Wind and the Sun. Now, today we will do some more exercises from the lesson. So, children, open your book at page number 49. So, first of all, there is say aloud. Say aloud matlab zor se bolo. Inko zor se bolna hai aapko. Find a rhyming word from the story for each of these words. So you have to find the rhyming words from the story for each of these words. So first of all, there is bun. So the rhyming word for bun is sun. You have to find out from the story itself. Kya story se hi inko aapko dhoondna hai. So for bun, there is sun. Hold, there is cold. For hold, there is cold. For boat, there is coat in the lesson. Then, there is fan. For fan, there is, the rhyming word is man. For sunny, the rhyming word is funny. For pot, the rhyming word is hot. Did you understand, children, properly? You know the rhyming words. You already know rhyming words. Now you have to find out the rhyming words from the story. So these are the rhyming words from the story. Next is doing words. Doing words means, children, the words which show an action. Action ko show karne wale jo words hote hain, wo doing words kehlate hain. Jisme ki hume koi kaam karte hue bataya gaya hai. काम करते हुए दिखाया गया है या बताया गया है तो वहां पर वो कहलाते हैं डूइंग वर्ड्स. जैसे रीडिंग, वॉकिंग, स्माइलिंग, लाफिंग, स्लीपिंग इज आल्सो एक्शन वर्ड. स्लीपिंग, क्राइंग, वीपिंग, कुकिंग, सिटिंग, लाइंग. सो एवरी दीज आर एक्शन वर्ड्स. तो एक्शन वर्ड्स आर कॉल्ड डूइंग वर्ड्स. एक्शन वर्ड्स मतलब डूइंग वर्ड्स. डूइंग वर्ड्स मीन्स जो वर्ड कुछ भी काम को शो करते हैं, कुछ भी वर्क को शो करते हैं, किसी भी काम को करने के बारे में बताते हैं. जैसे वॉकिंग, चलना, तो वॉकिंग इज अ डूइंग वर्ड है जो कि एक्शन को शो कर रहा है. इन द सेम वे स्माइलिंग, स्माइलिंग इज ऑल्सो अ डूइंग वर्ड. मतलब इसको काम करने को दिखाता है, चाहे कोई भी काम कर रहे हैं, चाहे स्माइल कर रहे हैं, तो इट इज ऑल्सो अ डूइंग वर्ड. देन ब्लोइंग, ब्लो करना, तो दैट इज अ डूइंग वर्ड. पुलिंग, किसी चीज को खींचना, पुलिंग, एंड द ऑपोजिट ऑफ पुलिंग इज पुशिंग. तो पुल एंड पुश बोथ आर डूइंग वर्ड्स. In the same way, from the story, we have found out these words, these doing words, like puffing, puffing your cheeks. Who puffed his cheeks? The wind, wind puffed her cheeks. So wind ne apne cheek ko puff kiya, fulaya unko, apne gaalon ko fulaya. So puffing. तो दिस इज एक्शन, एक्शन वर्ड कहलाता है, जिसको कि हम डूइंग वर्ड भी कहते हैं. देन शाइनिंग, चमकना, जैसे सन शाइन्स इन द स्काई. सन इज शाइनिंग इन द स्काई. सो इट इज शोइंग अ एन एक्शन, एक्शन को शो कर रहा है. तो दिस इज कॉल्ड अ डूइंग वर्ड. देन वाइपिंग, वाइपिंग मीन्स यू आर वाइपिंग योर फेस व्हेन यू स्टार्ट स्वेटिंग इन द समर सीजन. व्हेन यू स्टार्ट sweating, your face sweats, then you wipe your face like this with your handkerchief. You wipe your face like this. So this is called wiping. To pochna, so this is also an action. So these are all action words or doing words. Ye sab action words or doing words hai. To inko kehte hai doing words, jo ki humne book se dhoond kar nikale hai. Now there is choose the right word from the box below. अब नीचे जो बॉक्स दिया गया है उससे आपको एक राइट वर्ड लेना है, फिल करना है. मतलब यू हैव टू फिल इन द ब्लैंक्स विथ राइट वर्ड फ्रॉम दिस लाइन. इस लाइन से आपको राइट वर्ड लेकर यहाँ भरना है. सो वन डे द विंड एंड द सन हैड अ कॉम्पिटिशन. एक दिन विंड और सन के बीच में एक कॉम्पिटिशन हुआ. दे, what will you fill up here? Wanted. They wanted to make a man
टेक ऑफ हिज कोट, तो वो एक आदमी से उसका कोट उतरवाना चाहते थे, वॉन्टेड मतलब चाहना चाहते थे. नेक्स्ट, फर्स्ट द विंड डैश हार्ड, सो व्हाट विल यू फील अप हेयर, विंड क्या की, विंड ने बहुत तेजी से, विंड चली, तो चलने को कहेंगे ब्लो, और पास्ट टेंस इज ब्लू, द पास्ट टेंस ऑफ ब्लो इज ब्लू, द विंड ब्लू हार्ड, विंड बहुत तेजी से चली. द मैन डैश हिज कोट टाइटली राउंड हिमसेल्फ, तो द मैन, व्हाट विल यू फाइंड आउट फ्रॉम दिस लाइन, द मैन पुल्ड, द मैन पुल्ड हिज कोट टाइटली राउंड हिमसेल्फ, उस आदमी ने अपना कोट टाइटली अपने अपने बदन से चिपका लिया, बिल्कुल कस के पकड़ लिया उसको कोट को. देन द सन डैश शाइनिंग हार्ड, देन द सन स्टार्टेड, स्टार्टेड यू विल फील अप स्टार्टेड हेयर, स्टार्टेड शाइनिंग हार्ड, उसके बाद सन जो था बहुत तेजी से चमकने लगा, बहुत तेज चमकने लगा, बहुत गर्म होने लगा, गर्मी होने लगी सन के तेज शाइन करने से, तेजी से चमकने से. तो द मैन डैश हॉट एंड ही डैश ऑफ हिज कोट, तो द मैन फेल्ट, फेल्ट मतलब महसूस किया, उस आदमी ने बहुत गर्म महसूस किया. द मैन फेल्ट हॉट, उसको गर्मी लगने लगी बहुत. एंड ही टुक, टुक ऑफ हिज कोट, उसने अपना कोट उतार दिया, टुक ऑफ हिज कोट. तो डिड यू अंडरस्टैंड चिल्ड्रन प्रॉपरली, ये सब आपको फिल इन द ब्लैंक्स ठीक से आए, और ये पूरा पेज यू हैव लर्न्ड इट, सो यू हैव टू डू सम एक्सरसाइजेस गिवन फ्रॉम दिस पेज एंड यू विल डू इट लेटर ऑन. सो हैव अ नाइस डे चिल्ड्रन. Thank you.